काम निकालने वाला दोस्त। वीडियो को देखना दोस्तों, मजा आने वाला है। प्रभात जल्दी मेरे घर आ जा यार। काम बोल पहले। अबे बहुत डिप्रेशन में हूँ मेरे भाई, तू जल्दी आ क्या मेरे बात है? घर। काम बोल। अबे कोई काम नहीं है मेरे भाई, तू ही तो एक मेरा सच्चा दोस्त है। अगर तू मेरे घर नहीं आया ना तो मैं खाना नहीं खा पाऊंगा। हाँ ठीक है आ रहा हूँ। अच्छा हुआ बे तू आ गया, नहीं तो साला भूखा मर जाता मैं। साले तेरी इतना नीच इंसान कभी नहीं देखा मैंने। आज से साले दोस्ती खत्म करना क्या पड़ेगा। बात है भाई।